So today we are going to start the module 3 that is concerned with the design of flexible payments. Okay, so under design of flexible payment, basically we have to read the various methods of design of flexible payment, and these methods have been classified or categorized into three categories. First one is empirical method, second is semi-empirical or semi-theoretical, and the third one is theoretical. The empirical methods are based on the physical properties or the strength parameters of the soil subgrid, whereas the semi-empirical methods are based on the stress-strain function and it has been modified on the experiences, whereas the theoretical method of flexible payment are based on theoretical analysis and the mathematical computations. Looking at the theories of empirical methods, semi-empirical and theoretical, some of the methods under empirical methods are group index method, CBR method, California R-value method or stabilometer method. Fourth one is MacLeod method. Whereas under the semi-empirical, triaxial method is considered, and for the theoretical, Burmeister method is suggested. Though Burmeister method we have already covered in the last class, okay. Where we referred about the Burmeister two-layer theory, okay, and also we had discussed about the Busnius-Kues theory simultaneously. Also, we have discussed about the linear multi-layer system, okay, payment system. Now, we will be reading each method one by one, except the Burmeister theory, which has already been covered in the last lecture, okay. Now, first discussed about the group index method, which is a type of empirical method. Basically, in the group index method, we used to calculate the GI value first, and on the basis of GI value, the curve has been suggested which recommends the payment thickness. Okay, so what is GI value? GI value, that is group index value, is an arbitrary index assigned to the soil types in numerical equations based on the percentage fines, liquid limit and plasticity index. So basically GI value जो है एक arbitrary index value है जिसको हम लोग एक numerical equations से calculate करते हैं. उस equations में हमें percentage fines की जरूरत पड़ती है, liquid limit की जरूरत पड़ती है, plasticity index की जरूरत पड़ती है. और plasticity index कैसे calculate करते हैं? That is the difference of liquid limit minus plastic limit, means we also needed plastic limit. Okay, जो ग्रुप इंडेक्स वैल्यू होती है उसकी वैल्यूज जो है वो वेरी करती है 0 से 20. सो मिनिमम ग्रुप इंडेक्स वैल्यू इज 0 एंड द मैक्सिमम ग्रुप इंडेक्स वैल्यू इज 20. एज हायर द जीआई वैल्यू, जितना आपका ग्रुप इंडेक्स वैल्यू जो है ज़्यादा होगा, उतना ही आपका वीकर जो है वो सॉयल सबग्रेड होगा, ठीक है. और उसकी जो अब जितना ही वीकर सॉयल सबग्रेड होगा, उतना ज़्यादा जो है उसका पेमेंट का थिकनेस रिक्वायरमेंट होगा, ठीक है. तो रिमेंबर, एज हाई एज दी जी आई वैल्यू, वीकर वुड बी द सॉयल सबग्रेड एंड साइमल्टेनियसली ग्रेटर वुड बी द थिकनेस रिक्वायरमेंट ऑफ द पेमेंट. ओके, अब इस जी आई मैथड में जो हमें रिक्वायरमेंट होती है, दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है. एक जी आई वैल्यू की रिक्वायरमेंट होती है एंड सेकेंड आपका ट्रैफिक वॉल्यूम की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है. तो ट्रैफिक वॉल्यूम को बेसिकली थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया, थ्री ग्रुप्स में डिवाइड किया गया, लाइट, मीडियम एंड हैवी ट्रैफिक, ठीक है. देन ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ कमर्शियल व्हीकल्स पर डे, ठीक है, अगर 50 से कम है देन इट इज़ क्लासिफाइड एज लाइट. इफ़ इट्स इन द रेंज ऑफ 50 to 300 देन इट इज क्लासिफाइड एज मीडियम, एंड इफ इट इज़ ग्रेटर देन 300 देन इट इज़ क्लासिफाइड एज हैवी. ओके, सो ट्रैफिक वॉल्यूम हैज़ बीन कैटेगराइज अंडर द ग्रुप इंडेक्स मैथड विद दिस फॉलोइंग रिकमेंडेशंस. ओके, so what are the steps to design the payment? Looking at the steps to design the payment, first the GI value of the soil subgrade is found, ठीक है. तो सबसे पहला ही हमारा step क्या रहेगा कि GI value जो है वो calculate करना है. अब GI value कैसे calculate करना है अभी हम next step में study करेंगे, ठीक है. second step क्या है कि GI value जब हम लोग calculate कर लेंगे, ठीक है, उसके बाद हम लोग निकालेंगे कि आपका traffic जो है वो किस तरह का है, ठीक है. whether it is a low traffic, whether it is a medium traffic or whether it is a high heavy traffic, ठीक है. so first the GI value is calculated, second we have to categorize the traffic whether it is low, medium or heavy,
and thereafter we will calculate the total thickness of the pavement, surface, base and subbase cores from the GI index design chart corresponding to the GI values of the soil. Okay, जब हम ये दोनों calculate कर लेंगे तो उसके बाद जो group index का design chart जो है हमारे पास दिया हुआ रहेगा, ठीक है, उस simultaneously group index values के लिए जो है हम लोग कितना हम लोग का पेमेंट थिकनेस रिक्वायरमेंट है वो कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। अब आइए बात करते हैं हम लोग जो है जीआई इंडेक्स कैसे कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। जीआई वैल्यू कैलकुलेशन की बात करते हैं तो जीआई का जो फॉर्मूला है दैट इज़ 0.2a प्लस 0.005ac प्लस 0.01bd, ठीक है। इस फॉर्मूले से हम लोग कैलकुलेट करते हैं ग्रुप इंडेक्स वैल्यूज़ को, ठीक है। अब ग्रुप इंडेक्स वैल्यूज़ में ए बी सी डी क्या है, ठीक है। व्हाट इज़ ए, ए इज़ द पोर्शन ऑफ मटेरियल पासिंग 0.074 mm ग्रेटर देन 35 एंड नॉट एक्सीडिंग 75%, ठीक है। एंड इट इज़ एक्सप्रेस्ड एज अ होल नंबर फ्रॉम 0 to 40। लेट अस से कि अगर आपका 55% ऑफ द मटेरियल इज़ पासिंग थ्रू दिस पार्टिकुलर सीव, देन कैन वी से लाइक दिस 55 - 35 इज़ अराउंड 20 and this should not be greater than 35, okay, sorry, this 55% should not be greater than 35 and should not exceed 75, ठीक है। तो 35 से 75 के रेंज में जो है परसेंटेज पासिंग जो लाई करनी चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद दो दिस स्टेटमेंट्स आर क्वाइट कन्फ्यूजिंग, ठीक है। वी हैव जस्ट रिटन इट डाउन इन द शॉर्ट, दैट इज P-35 शुड नॉट बी ग्रेटर देन 40, दैट इज एक्सप्रेस्ड मैक्सिमम अप टू अ होल नंबर ऑफ 40, ठीक है। तो 0 से 40 तक वेरी करता है, ठीक है। वेयर एज लुकिंग एट बी, दैट पोर्शन ऑफ मटेरियल पासिंग 0.074 mm ग्रेटर देन 15 एंड नॉट एक्सीडिंग 35%, ठीक है, एक्सप्रेस्ड एज सेम 0 to 40। तो पहला और ए और बी दोनों सेम है, ठीक है। व्हाट इज ए, इज द पोर्शन ऑफ मटेरियल व्हिच इज पासिंग 0.75 mm greater than 35 but not exceeding 75, and what is B, that portion of material which is passing 0.074 mm greater than 15 and not exceeding 35%, okay. What is C? C is the value of liquid limit in excess of 40 less than 60%, and this is expressed in the range of 0 to 20. So pehle dono jo hai 0 to 40 the, theek hai, aur dusre jo dono honge that is 0 to 20, theek hai. तो सी जो बात करेगा वो लिक्विड लिमिट की बात करेगा, डी जो बात करेगा वो प्लास्टिसिटी इंडेक्स की बात करेगा, दैट इज़ वैल्यू ऑफ प्लास्टिसिटी इंडेक्स एक्सीडिंग 10 बट नॉट मोर देन 30, ठीक है, 10 से ज़्यादा बट 30 से कम, लिक्विड लिमिट 40 से ज़्यादा बट 60 से कम, ठीक है। अब ए बी सी डी जो है हम लोग इस एक्सप्रेशन से कैलकुलेट कर पाएंगे, ठीक है। अब इस मैथड्स के सर्टेन लिमिटेशंस है, वॉट आर दोज लिमिटेशंस, कि this does not consider about the quality of the material used for the payment, ठीक है। इस method में कहीं भी payment quality की बात नहीं की गई है, जो material quality है, ठीक है। अगर ख़राब material भी होगा तो भी वो thickness requirement उतना ही देगा, ठीक है। चाहे अगर poor material होगा चाहे good quality material होगा तो thickness would be suggested same. On the basis of the group index values, what we were discussing about the group index design chart, so this is the group index design chart where you can see the group index values of the subrate soil is minimum 0 and maximum 20. तो 0 से 20 के बीच में जो group index values जो soil subgrade की और light, medium और heavy traffic circumstances में जो है आपका दिया हुआ है कि कितना thickness requirement है, and this is about the combined thickness requirement. Okay. Now let's solve a numerical to make it more clear about the group index method. Okay. Soil subgrade sample was collected from the site and was analyzed, and the results are the soil portion passing 0.074 mm ISC is 50%, the liquid limit is 40%, the plastic limit is 20%. Design the pavement section by the group index method for the traffic volume as CVPD. ठीक है, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहला स्टेप हमारा क्या है कि हमें जो है GI वैल्यू कैलकुलेट करनी है, ठीक है। सेकेंड हमें देखना है ट्रैफिक कैटेगराइजेशन कि हमारा ट्रैफिक जो है वो किस कैटेगरी में आ रहा है, ठीक है। उसके बाद जो है हम लोग GI डिज़ाइन चार्ट को रेफ़र करेंगे, ठीक है,
और वहाँ से हम लोग जो है पेमेंट थिकनेस की वैल्यूज जो रिक्वायरमेंट है उसको सजेस्ट करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहला स्टेप है जी आई वैल्यू को कैलकुलेट करना। जी आई वैल्यू क्या था, दैट इज़ 0.2A प्लस 0.005AC प्लस 0.01BD। ठीक है, अब A क्या था, A इज द पोर्शन ऑफ मटेरियल विच इज पासिंग 0.074 mm sieve। ओके, इफ यू लुक एट द थ्योरी, ओके, दैट पोर्शन ऑफ मटेरियल पासिंग 0.074 mm sieve ग्रेटर देन 35 बट नॉट एक्सीडिंग 75%। ओके, सो ग्रेटर देन 35% बट नॉट एक्सीडिंग 75। ठीक है, तो 35 से कितना ज़्यादा है ए, तो हमारे पास दिया हुआ है कि 0.74 mm sieve से 50% पास कर रहा है, तो ए क्या हो जाएगी 35% से कितना ज़्यादा है, तो 50 - 35, तो दिस वुड बी 15%। तो ए की वैल्यू जो है हमें जो कितनी मिली है वो 15 मिली है, एंड इसको हम लोग एक्सप्रेस करते हैं 0 to 40 के होल नंबर के रेंज में। ठीक है, तो 15 जो है हमारा 40 से ज़्यादा नहीं है, मतलब 15 इज एक्सेप्टेड। तो ए की वैल्यू कितनी हो गई, 15। ठीक है, व्हाट इज बी, बी इज़ द सॉइल पोर्शन पासिंग 0.074 mm sieve विच इज़ नॉट एक्सीडिंग 15%, विच इज़ ग्रेटर देन 15% एंड नॉट एक्सीडिंग 35%। ओके, तो यहाँ पे देखिए हमारा जो है 50% है, तो 15% से कितना होगा ज़्यादा। ठीक है, तो 50 - 35 कितना हो गया आपका, 35। ठीक है, बट हमको पता है कि 40 से ज़्यादा जो है नहीं होना चाहिए, तो यह हमारा 0 से 40 के रेंज में आ रहा, तो बी की वैल्यू भी हमारी कितनी हो गई, 35 हो गई। तो ए हमें 15 मिल गया, बी 35 मिल गया। अब सी क्या है, सी इज़ दी लिक्विड वैल्यू ऑफ लिक्विड लिमिट इन एक्सेस ऑफ 40 एंड लेस देन 60। तो बेसिकली लिक्विड लिमिट जो है वो 40 से 60 के बीच में के रेंज में लाई करेगी। ठीक है, तो अब लिक्विड लिमिट यहाँ कितना है, 40% दिया है, तो लिक्विड लिमिट 40 से कितना ज़्यादा है, तो 40 - 40, तो बेसिकली ये 0 है। ठीक है, तो सी की वैल्यू कितनी हो गई आपकी, 0 हो गई। व्हाट इज़ डी, डी इज़ दी सेम प्लास्टिसिटी इंडेक्स जो है वो 10 से 30 के रेंज में लाई करनी चाहिए। ठीक है, तो 10 से कितना ज़्यादा है, अब प्लास्टिसिटी इंडेक्स निकालना होगा, तो प्लास्टिसिटी इंडेक्स कैसे निकालेंगे हम लोग, WL - WP। ठीक है, तो लिक्विड लिमिट दी हुई है 40%, WL - WP दी हुई है 20%, तो कितना हो गया प्लास्टिसिटी इंडेक्स 20% का। ठीक है, तो हमारा क्या बोलता है डी कि प्लास्टिसिटी इंडेक्स शुड बी इन द रेंज ऑफ 10 to 30। ठीक है, 10 से ज़्यादा और 30 से कम होना चाहिए। ठीक है, तो 10 से कितना ज़्यादा है हमारा, 20 आया, तो 10 से कितना ज़्यादा है, 20 - 10 = 33, 10, तो डी की वैल्यू भी हमारी कितनी आ गई, 10 आ गई। ठीक है, तो ए 15, बी 35, सी 0, डी 10। नाउ लेट्स पुट द वैल्यूज ऑफ ए, बी, सी एंड डी इन द स्टैंडर्ड इक्वेशन। ठीक है, अब इस इक्वेशन में जब हम लोग पुट करेंगे तो हम लोगों को जी आई की वैल्यू आई 6.5, लेट अस से इन द राउंड फिगर वी कंसीडर इट एज 7। ठीक है, तो हम लोग की जी आई वैल्यू कितनी आई, 7 आ गई। ठीक है, अब हमको पता है कि फ्रॉम द डिज़ाइन कर्व जो 5 to 9 के बीच जो सॉयल है, जी आई वैल्यू जिसकी, उसको हम लोग पुअर सॉयल कंसीडर करते हैं। ठीक है, पर दैट इज़ नेवर द लेस ऑफ आवर डिस्कशन, पर हमारा मेन टॉपिक क्या है कि हमें जी आई वैल्यू जो पता होनी चाहिए। तो जी आई वैल्यू हमें 7 पता लग गई, हमने कैलकुलेट कर लिया। अब सेकेंड स्टेप क्या है, पहला स्टेप था जी आई वैल्यू कैलकुलेट कर लिया, सेकेंड स्टेप है ट्रैफिक कैटेगराइजेशन करना है। ठीक है, तो क्वेश्चन में देखिए ट्रैफिक जो है 300 CVPD दिया हुआ है, दैट इज़ 300 commercial vehicles per day दिया हुआ है। तो हम लोग अगर डिज़ाइन कर्व को देखें, तो हम लोगों ने जब थ्योरी पढ़ी थी तो ग्रेटर देन 300 वी यूज टू कंसीडर हैवी ट्रैफिक। ठीक है, तो यहाँ पे जो ट्रैफिक है दैट इज़ हैवी ट्रैफिक। ठीक है, अब हम लोग जो डिज़ाइन चार्ट को रेफ़र करेंगे। ठीक है, चलिए, तो ये अगर हमारा डिज़ाइन चार्ट है, ठीक है, तो हम लोग बात करते हैं कि ग्रुप इंडेक्स वैल्यू 5 to 9 के लिए। ठीक है, मीन्स इन द रेंज ऑफ ग्रुप इंडेक्स ऑफ 7, तो 7 के लिए हमारा थिकनेस जो है दैट वुड बी रेंजिंग इन दी 10 to 20 के बीच में लाई करेगा। ठीक है, तो 5 to 9 के बीच में, तो ये 7 के लिए कितना होगा अप्रॉक्सीमेटली, इंटरपोलेशन से आप देख सकते हैं वैल्यू जो है 17 cm आएगी। ठीक है, वेयर एज इफ़ यू लुक एट दी सेकेंड कर्व फॉर द कम्बाइंड थिकनेस,
तो देखिए कंबाइंड थिकनेस की बात करें तो हमारा हैवी ट्रैफिक है, ठीक है, बेसिकली दिस इज़ योर हैवी ट्रैफिक, ठीक है। और ग्रुप इंडेक्स वैल्यू हमारी कितनी है, 7, तो 7 एंड हैवी ट्रैफिक, तो समहाउ द वैल्यू विल बी कोलाइडिंग हियर, ठीक है। तो यहाँ पे जो वैल्यू आएगी फॉर द ग्रुप इंडेक्स वैल्यू ऑफ 7, दिस विज बी नियर अबाउट 47 सेंटीमीटर, ओके। सो दैट इज़ वाई द कंबाइंड थिकनेस ऑफ द सर्फेस बेस कोर्स एंड सब बेस कोर्स इज 47 सेंटीमीटर। तो हम लोगों को टोटल जो कंबाइंड थिकनेस दिया हुआ है, जिसमें से सब बेस का अलग टेबल दिया हुआ था, ठीक है, ये था 17 सेंटीमीटर का, ठीक है। तो हम लोगों का सब बेस निकल गया, तो हम लोग बेस कोर्स और सर्फेसिंग कोर्स जो निकाल सकते हैं, टोटल में से सब बेस हमने माइनस कर दिया, तो हम लोग को बेस कोर्स और सर्फेसिंग कोर्स की जो है थिकनेस मिल गई। तो इस तरह से हम लोग जो है ग्रुप इंडेक्स मेथड से हम लोग जो है पेमेंट डिज़ाइन करते हैं, ठीक है। पेमेंट डिज़ाइन बेसिकली कहने का मतलब है कि पेमेंट थिकनेस रिक्वायरमेंट्स की, जो डिफरेंट लेयर्स के थिकनेस रिक्वायरमेंट है उसको कैलकुलेट करना, ओके। नाउ लेट्स मूव ऑन टू सेकेंड मैथड, एम्पेरिकल मैथड, दैट इज़ CBR मैथड, कैलिफोर्निया बेयरिंग रेशियो मैथड, ठीक है। दो इन द ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग यू हैव ऑलरेडी स्टडीड अबाउट द CBR टेस्ट इन डिटेल, ओके। दिस मैथड वॉज डेवलप्ड बाई द कैलिफोर्निया स्टेट हाईवेज डिपार्टमेंट ऑफ USA, वेयर ही गिवन अ रिलेशन टू कैलकुलेट द CBR वैल्यू। हाउ डू वी कैलकुलेट द CBR वैल्यू, दिस इज़ अ रेशियो ऑफ द लोड सस्टेन्ड बाई स्पेसिमेन एट 2.5 और 5 mm पेनिट्रेशन अपॉन द लोड सस्टेन्ड बाई द स्टैंडर्ड एग्रीगेट एट 2.5 एंड 5 mm पेनिट्रेशन। तो बेसिकली 2.5 mm और 5 mm पेनिट्रेशन के बीच जो हम लोग कितना जो है अपना गिवन सैंपल और एक स्टैंडर्ड लोडिंग के बीच में कितना वो लोड सस्टेन कर पा रहा, उसके रेशियो को कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। एंड व्हाट आर द स्टैंडर्ड लोड वैल्यूज़, ओके, विच हैज़ बीन रिकमेंडेड। सो 13,070 kg, एंड इफ़ यू टॉक अबाउट 70 kg/cm² एट 2.5 mm ऑफ पेनिट्रेशन लेवल, वेर एज एट 5 mm ऑफ पेनिट्रेशन द वैल्यू रिकमेंडेड आर 2055 kg एंड 105 kg/cm², ओके। ऑन द बेसिस ऑफ वेरियस टेस्ट डिजाइन कर्व्स कोरिलेटिंग द CBR वैल्यू विद द टोटल पेमेंट थिकनेस कवर वर डेवलप्ड बाई द कैलिफोर्निया स्टेट हाईवेज डिपार्टमेंट फॉर व्हील लोड्स ऑफ 3175 kg एंड 5443 kg रिप्रेजेंटिंग लाइट एंड हैवी ट्रैफिक। तो बेसिकली ऑन द जो आपका कैलिफोर्निया स्टेट हाईवे डिपार्टमेंट है, उन्होंने एक कर्व को डिज़ाइन किया, ठीक है। उन्होंने व्हील लोड ऑफ 3175 kg एंड 5443 kg जो बेसिकली रिप्रेजेंट करता है आपके लो ट्रैफिक को, एंड दिस रिप्रेजेंटिंग दी हाईर ट्रैफिक, ठीक है। तो लो और हाईर ट्रैफिक के लिए उन्होंने एक कर्व को प्लॉट किया, ठीक है। और उस कर्व में से फिर उन्होंने जो बीच में जो है इंटरपोलेशन करके मीडियम व्हील लोड्स के लिए जो है आपका वैल्यूज़ दिया, ठीक है। वो देख सकते हैं आप इस क्वेश्चन में, या दिस इज़ द डिज़ाइन चार्ट विच वॉज रिकमेंडेड बाई द कैलिफोर्निया स्टेट हाईवे डिपार्टमेंट। यू कैन सी कि उन्होंने जो चार्ट दिया बेसिकली ऑन द बेसिस ऑफ कैलिफोर्निया CBR वैल्यू परसेंटेज, ओके, एंड फॉर द डिफरेंट लोडिंग, ठीक है, कितना भी लोड आ रहा है, कि अगर ये आपका 3175 kg जो है, दिस फॉर दी लाइट ट्रैफिक एंड दिस इज़ फॉर दी हैवी ट्रैफिक, ठीक है। एंड साइमल्टेनियसली उन्होंने जो है मीडियम व्हील लोड के लिए जो है इंटरपोलेट करके जो है डिज़ाइन कर्व को चूज़ किया, ठीक है। तो हम लोग बात कर रहे थे कि जो US कॉर्प्स ऑफ इंजीनियर्स थे, उन्होंने भी एक रिलेशन दिया CBR टेस्ट से रिलेटेड हुए, ठीक है। उन्होंने क्या रिलेशन दिया कि कैसे हम लोग जो है पेमेंट थिकनेस को कैलकुलेट कर सकते हैं। उन्होंने पेमेंट थिकनेस का एक रिलेशन दिया विच वॉज बेस्ड अपॉन द व्हील लोड टायर प्रेशर एंड द CBR वैल्यू, ठीक है। द CBR वैल्यू, दिस फार्मूला व्हाट ही हैज़ गिवन वॉज वैलिड फॉर द CBR रेंज ऑफ 10-12%। हाउएवर द फार्मूला विच वॉज गिवन वॉज एप्लीकेबल अप टू CBR वैल्यू ऑफ 12%। द फार्मूला विच वॉज गिवन एज T is equals to under root of P 1.75 upon CBR minus 1 upon P pi to the power of root 2. However, you can modify your formula according to your convenience. So sometimes this formula may be used, sometimes this formula may be used as per as the data is given in the question.
And what is T? T is the pavement thickness, which is in centimeter. What is P? P is the wheel load. Okay. In kg, what is small p? This is tire pressure, kilogram per centimeter square. What is A? A is the area of contact in centimeter square. Okay. This was the method which was given by the US Corps of Engineer. Okay. So, three methods were there. ठीक है, एक तो कैलिफोर्निया स्टेट हाईवे डिपार्टमेंट का था, एक यूएस कॉर्प्स ऑफ इंजीनियर जो अपना मेथड दिया. ठीक है, नाउ आईआरसी हैज़ रिकमेंडेड सीवीआर डिज़ाइन चार्ट फॉर द टेंटेटिव यूज़ ऑफ इंडिया. ठीक है, एक आईआरसी ने अपना मेथड दिया कि उन्होंने डिफरेंट डिज़ाइन चार्ट्स दिए. ठीक है, और डिफरेंट कर्व्स ए बी सी डी ई एफ दिया ऑन द बेसिस ऑफ कमर्शियल व्हीकल ट्रैफिक. ठीक है, अब पेमेंट थिकनेस को डिटरमाइन कैसे करते हैं. ठीक है, तो सबसे पहला स्टेप हमारा क्या है कि हमको जो है सोक्ड सीबीआर वैल्यू, मतलब सॉइल सैंपल को 4-5 दिन के लिए सोक करेंगे. ठीक है, फिर उसके बाद सीबीआर वैल्यू जो है सॉइल सबग्रेड की इवेल्युएट करेंगे. सीबीआर वैल्यू कैसे इवेल्युएट करेंगे, ये हमने ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग में ऑलरेडी कवर कर रखा है. ठीक है, हम लोग 2.5 mm और 5 mm पेनिट्रेशन पे सीबीआर वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे. ठीक है, फिर उसके बाद जो है डिज़ाइन कर्व को चूज़ करेंगे. ठीक है, डिज़ाइन कर्व कितना व्हील लोड है उसके अकॉर्डिंग जो हम लोग डिज़ाइन कर्व चूज़ करेंगे. लेट अस से कि जो आपका जो डिज़ाइन ट्रैफिक है वो कितना आ रहा है. ठीक है, उसके अकॉर्डिंग जो है ये डिज़ाइन कर्व दिए हैं ए बी सी डी ई एफ जो जी. दिस कर्व्स हैव बीन सजेस्टेड ऑन द बेसिस ऑफ दिस कर्व्स वी सेलेक्ट द वैल्यूज. ओके, टोटल थिकनेस ऑफ द फ्लेक्सिबल पेमेंट नीडेड टू कवर द सबग्रेड ऑफ द नोन सबवेयर इज ऑब्टेंड. सो बेसिकली ऑन द बेसिस ऑफ द सीबीआर वैल्यू we and on the basis of the design curve which we need to follow, we just predict the total thickness of the pavement which is needed to cover the subgrade. So basically is method mein hum log jo hai CBR value ke upar, let us say this is subgrade. theek hai, to jo values yahan pe aayenge is curve mein, let us say ki value jo hai agar hamare CBR ke liye 5% pe agar a hum log choose kar rahe to ye yahan pe value, let us say it is coinciding. तो हम ये बोलेंगे कि सबग्रेड के ऊपर हमें, अगर ये हमारा सबग्रेड है तो सबग्रेड के ऊपर हमारा जो है 22 cm का लेयर हमें रिक्वायर्ड है. ठीक है, तो बेसिकली सबग्रेड के ऊपर जो है हमें कितना थिकनेस ऑफ लेयर रिक्वायर्ड है, यही मेथड ये बताता है सीबीआर मेथड. ठीक है, तो आईआरसी की भी कुछ रिकमेंडेशंस थी इस मेथड के लिए. व्हाट आर दोज रिकमेंडेशन, दैट इज़ CBR test should be performed on remolded soil in the labs. So this CBR test should be performed in the remolded soils in the lab. In situ tests are not recommended for the design purpose. So site tests are not recommended. The soil subgrid sample should be compacted at optimum moisture content to practical density whenever suitable compaction equipment is available. At least 3 samples should be tested on each type of soil at the same density and moisture content. तो हम लोग at least 3 sample की testing करेंगे. ठीक है, for each type of soil at the same density and moisture content. जो maximum variation जो allowed है CBR values में वो allowed है up to 10%, up 10-30%, 30-60% के लिए जो है CBR की इतनी जो variation जो है वो allowed है. ठीक है, टॉप 50 cm ऑफ द सबग्रेड सॉयल शुड बी कॉम्पैक्टेड एट लीस्ट 95-100% ऑफ द प्रॉक्टर डेंसिटी. तो जो 50 जो सबग्रेड का जो टॉप 50 cm लेयर है दैट शुड बी वेल कॉम्पैक्टेड टू 95-100% ऑफ प्रॉक्टर डेंसिटी. जो ट्रैफिक एस्टिमेशन है, एस्टिमेट ऑफ द ट्रैफिक इज टू बी कैरिड आउट बाई द रोड पेमेंट्स एट द एंड ऑफ द एक्सपेक्टेड लाइफ शुड बी मेड कीपिंग इन व्यू द एग्जिस्टिंग ट्रैफिक एंड द प्रोबेबल ग्रोथ ऑफ ट्रैफिक. तो बेसिकली आपका कितना ट्रैफिक जो है वो आने वाला है, ठीक, एक्सपेक्टेड ट्रैफिक को उसको हम लोग कैलकुलेट करते हैं आपका एग्जिस्टिंग ट्रैफिक के बेसिस पे एंड ऑन द बेसिस ऑफ प्रोबेबल ग्रोथ ऑफ ट्रैफिक बाय यूजिंग दिस एक्सप्रेशन. सो ए इज गिवन एज पी इंटू 1+r⁻⁷. ओके, व्हाट इज ए? इज द नंबर ऑफ हैवी व्हीकल्स व्हिच हैज टू बी चूजन फॉर द डिज़ाइन. ठीक है, कि हमारा एक्सपेक्टेड ट्रैफिक कितना होने वाला है. व्हाट इज पी? पी इज द नंबर ऑफ हैवी व्हीकल्स एट लास्ट काउंट, जो हमारा लास्ट काउंट है या बेसिकली प्रेजेंट जहाँ जो हमने रीडिंग ली है. ठीक है, व्हाट इज आर? आर इज द एनुअल रेट ऑफ इंक्रीज ऑफ हैवी व्हीकल्स
एन इज़ द नंबर ऑफ ईयर्स बिटवीन द लास्ट काउंट एंड द ईयर ऑफ कंप्लीशन ऑफ कंस्ट्रक्शन। ठीक है, जब हमने लास्ट काउंट किया है उसके बाद कंस्ट्रक्शन पीरियड में कितना टाइम लगा है, दैट इज़ एन। ठीक है, नाउ लेट्स टेक नंबरिकल्स टू मेक दिस थ्योरी वेरी क्लियर। द फर्स्ट क्वेश्चन रिलेट्स विद द CBR वैल्यू ऑफ द सबरेट सॉइल इज 5%। कैलकुलेट द टोटल थिकनेस ऑफ द पेमेंट यूजिंग डिज़ाइन कर्व डेवलप्ड बाय कैलिफोर्निया स्टेट हाईवे डिपार्टमेंट, डिज़ाइन चार्ट रिकमेंडेड बाय IRC, डिज़ाइन फार्मूला डेवलप्ड बाय US कॉर्प्स ऑफ इंजीनियर। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बिकॉज इट विल कवर ऑल द थ्री मैथड्स एज रिकमेंडेड फॉर द सी एज रिलेटेड विद द CBR टेस्ट। ओके, ऑल्सो देर हैव बिन सर्टन इंपॉर्टेंट डाटा विच हैज़ बिन गिवेन। एज्यूम 4100 kg व्हील लोड और मीडियम लाइट ट्रैफिक ऑफ 200 CVPD, टायर प्रेशर ऑफ 6 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर। ओके, नाउ लेट्स मूव ऑन टू फर्स्ट क्वेश्चन, दैट इज द डिज़ाइन कर्व डेवलप्ड बाय द कैलिफोर्निया स्टेट हाईवे डिपार्टमेंट। सो लुकिंग एट द डिज़ाइन कर्व विच हैव बिन गिवेन एज फॉर द कैलिफोर्निया स्टेट हाईवे डिपार्टमेंट, दे हैव गिवेन दिस चार्ट। ठीक है, अब क्वेश्चन में देखिए डाटा दिया हुआ हमारे पास, CBR वैल्यू दिया हुआ 5%। ठीक है, तो चलिए 5% की CBR वैल्यू मान लेते हैं ये है। ठीक है, तो CBR वैल्यू जो ये 5%, तो ये वाला कर्व चूज होगा। प्लस अब हम लोगों को व्हील लोड क्वेश्चन कितना दिया है, 4100 kg का, तो ये देखिए 4082 वाला जो कर्व, ये जो सेकंड मिडिल कर्व है मीडियम ट्रैफिक का, दैट वुड बी एप्लीकेबल इन आवर केस। ठीक है, तो 4082 इज़ अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू 4100 kg। ठीक है, तो हमारा ये जो मीडियम कर्व है ये दैट वुड बी वैलिड। ठीक है, तो CBR रेंज ऑफ 5% एंड द मीडियम कर्व, तो हम लोग की ये वैल्यू जो है ये कॉन्साइड कर रही है। ठीक है, तो यहाँ पे ये वैल्यू जो है ये रेड से जो मैंने मार्क किया है, दैट इज़ कॉन्साइडिंग। तो बेसिकली आपका जो पेमेंट थिकनेस है, लुकिंग एट द कर्व कैन वी से लाइक दिस, द पेमेंट थिकनेस रिक्वायरमेंट इज़ योर 38 cm। ओके, दिस इज़ फॉर द मैथड एज डेवलप्ड बाई द कैलिफोर्निया स्टेट हाईवे डिपार्टमेंट। ओके, नाउ लेट्स मूव ऑन टू द डिज़ाइन चार्ट विच वॉज रिकमेंडेड बाई द IRC। ओके, IRC हैज़ रिकमेंडेड इट डिज़ाइन चार्ट बेस्ड ऑन द CBR वैल्यू, ओके, एंड ऑन द ट्रैफिक क्लासिफिकेशन। ठीक है, कितना ट्रैफिक है उसके अकॉर्डिंग कौन सा डिज़ाइन चार्ट जो है वो चूज़ करना है हम लोगों को। ठीक है, क्वेश्चन में दिया हुआ है मीडियम लाइट ट्रैफिक ऑफ 200 CVPD। ठीक है, चलिए, तो मीडियम ट्रैफिक हमारा कितना हुआ है कर्व डी का, 150 से 450 के बीच में हम लोग को दिया हुआ है 200 CVPD। तो 200 CVPD कहाँ पे लाई कर रहा है, 150 से 450 CVPD के बीच में लाई कर रहा है। तो 150 से 450 के CVPD में कौन सा कर्व आता है, बेसिकली डी कर्व आता है। ठीक है, तो हम लोगों को कौन सा कर्व चूज़ करना है, डी कर्व चूज़ करना है। तो बेसिकली वी आर टू चूज़ दिस कर्व डी। ओके, सॉरी, वी हैव टू चूज़ दी कर्व डी। ठीक है, फॉर CV 200 CVPD कर्व डी इज़ चूजन फॉर CBR वैल्यू ऑफ 5%। ठीक है, तो हम लोगों को क्वेश्चन में दिया हुआ है CBR वैल्यू ऑफ 5% एंड कर्व डी इज चूजन। ओके, सो व्हाट इज़ योर आवर रिकमेंडेड थिकनेस रिक्वायरमेंट, दिस इज़ 30 या 40 ये है, तो इट इज़ नियर अबाउट हेयर, सो दिस इज़ 37.5 cm। सो यू कैन सी द रिजल्ट इज़ सम हाउ अप्रोक्सीमेटली रिलेटेड हेयर। ठीक है, नाउ लेट्स मूव ऑन टू द फॉर्मूला विच वॉज गिवन बाई द US कॉर्प्स ऑफ इंजीनियर। ओके, they have given the formula, that is t is equals to under root of p 1.75 upon CBR by 1 upon p pi to the power 1/2, and using this formula we know that this is design wheel load which is given as 4100, CBR value is given already in the question 5%, p is the tire pressure is already given, that is 6 kg per cm². You will put all the values and you will get the pavement thickness requirement as 35.5 cm. Fine. Now let's move on to second question.
A soil subgrade sample was obtained from the project site and the CBR test was conducted at field density. The following test results were obtained. ठीक है, तो डिफरेंट पेनिट्रेशन लेवल पर डिफरेंट लोड वैल्यूज जो है CBR टेस्टिंग में जब लोग कैलकुलेट करते हैं वो आई. ठीक है, इट इज़ डिजायर्ड टू यूज़ द फॉलोइंग मटेरियल्स फॉर